फ्रेंड्स, आज आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अपनी सर्च डिक्शनरी ठीक कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज अपन सबसे पहले जाएंगे सेटिंग्स में, फिर अपन जाएंगे एडिशनल सेटिंग्स में, फिर जाएंगे अपन लैंग्वेज एंड इनपुट, फिर अपन जाएंगे स्पेलिंग चेकर, फिर अपन लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं और ये आपका बंद होगा स्पेलिंग चेकर ऐसे। सो आपको इसे चालू करना है। इसको चालू करने के बाद आपकी डिक्शनरी ठीक हो जाएगी। बैक आप देख सकते हैं। थैंक्स फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करिए, लाइक करिए और मुझे सब्सक्राइब करिए, और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं आप, स्वतंत्र जैन के नाम से। थैंक्स फ्रेंड।